छींक का आना जो है, इस पे हम क्यों कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये पोजीशन ये है कि छींक आएगी तो आपके साइनसेस और उनकी बारीक से बारीक नालियों में कहीं भी कोई चीज रुक रही है या प्रॉब्लम कर रही है या ब्लॉक करेगी किसी चीज को, तो इसलिए इतनी जबरदस्त किस्म की छींक आती है और वो उसको खोलता है। ओके। हम चाह रहे हैं कि ये हमें फ्लू अजीब सा लग रहा है, अब रनिंग नोज है, नाक बह रही है, अजीब लगेगी, आंखों से पानी आ रहा है, यार ऑफिस जाना है, स्कूल जाना है, कॉलेज जाना है, यूनिवर्सिटी जाना है, घर में है, क्या करेंगे, जो देखेगा वो यार क्या कर रहे हो तुम। तो इसके लिए मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए। इसके लिए कभी भी किसी भी सूरत में अंग्रेजी दवाई फरंगी तिब के करीब नहीं जाना। अब होता ही है कि जैसे ही हम इसके लिए कोई एंटी एलर्जी लेते हैं, यानी एंटी एलर्जी कोई दवाई ले ली, इसके लिए हमने कोई एंटीबायोटिक्स ले ली, जैसे बाज लोग खुद भी ले लेते हैं, डॉक्टर भी दे देता है, एंटी एलर्जी होगी, एंटीबायोटिक्स हो गई, या उसके साथ आपको जो फ्लू के लिए मुख्तलिफ किस्म की दवाइयां हैं वो ले लेते हैं लोग। उससे क्या हुआ कि हमारा जो मसला था वो रुक गया, साइंसेस ब्लॉक हो गए पीछे, और पीछे से जो पानी साइंसेस के तक आ गया हुआ था यहाँ तक, वो वहां ब्लॉक हो गया, जैसे ही रुका जम गया। अच्छा। अब जब जमेगा तो फिर सर भारी होगा, फिर सर में दर्द आएगी,